असर से वो धीरे धीरे पागल हुआ रे मैं धीरे धीरे। मैं आजमगढ़ से बिलोंग करता हूँ, तो मैं कुछ आप लोगों के लिए एंटरटेनमेंट करूँगा। मैंने सोचा कभी कभी एंटरटेनमेंट होना बहुत जरूरी होता है लाइफ में, ठीक है। तो मैं सभी की आवाजें निकालूंगा। जैसे हमारे अमिताभ बच्चन जी आते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं? यहाँ पे बोलते हैं भाई साहब देखिए, अरे भैया देखिए, भाई साहब देखिए, छोटे छोटे बच्चे भी खाना खा के भाई साहब यहाँ पे आके बैठे हैं। देखिए तुम लोग अच्छे से पढ़ाई करना भाई साहब आई। अरे देखिए छोटे छोटे बच्चों को पोलियो पिलाना जरूरी भाई साहब। देखिए भाई साहब एक पोलियो पिला के आ रहा हूँ। ये देखिए जो मैडम है बहुत अच्छी टीचर है सब है, इनका बहुत बहुत धन्यवाद जो हमने आपको मौका दिया। थैंक यू वेरी मच। जैसे हमारे लेडीज में अलका जी आती, लता जी आती, जैसे अलका जी आती, कैसे गाना गाती हैं आप? बोलते अरे क्या, अरे मां कसम, अरे छोटे छोटे बच्चे हैं, अरे थोड़ा ध्यान से पढ़ो। अरे मां कसम, अपन का नाम शंकर दादा है, अपन बंगाली है। अरे मां अच्छे पढ़ाते हैं, तुम लोग भागा मत करो, समझा क्या? ओए अरे घंटी लगती है तो उससे पहले आ जाया करो, समझे कि नहीं? अरे क्या से ये है लता जी का है। मेरे वतन के लोगों जरा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। जरा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। कुमार शानू दिल घबराता है, आंख भर जाती है, मुझे रूठे तो मेरी जान निकल जाती है। दिल घबराता है, आंख भर जाती है। तेरे लिए ही मैं जिंदा हूँ, भूल के अपनी शर्मिंदा हूँ। अब जैसे बोलते हैं बहुत कशम मेरे यार, तुम लोगों ने मेरे लिए ताली बजाया, मुझे बहुत अच्छा लगा यार। भोजपुरी में रवि किशन जानते होंगे? ये तो बहुत जैसे रवि किशन बोलते हैं बाबू नमस्कार है भाई,
अरे का हाल बा हो बाबू? अरे हे बाबू अच्छे से पढ़ाई करिया है बाबू, काहे कि 3 महीने बैठल बाड़ी और तोहरा के जम के पढ़े हे बाबू। एक बार बोला हर हर महादेव की। बहुत बढ़िया तोहरा समय के हम और जैसे एक गाना है इनका, मेरी पनाह में हमें रखना, मेरी पनाह में हमें रखना, सीखे हम ये राह पर चलना, मेरी पनाह में हमें रखना। कहते हैं भारत माता के मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि पढ़ाई अच्छे से करो। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरे छोटे छोटे बच्चे, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, एक बार बोलो भारत माता के भारत माता की जय। अभी लालू जी आ जाते हैं। पगला हो जाएगा। बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। एक साथ ताली बजाओ, बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच। और मैम यहाँ पे सुने मौका दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा टैलेंट। तो इंजीनियरिंग नहीं मिली, हमें तो डॉक्टरी नहीं मिली। देखो अपना भाग, अपना कर्म और टैलेंट ये हमसे कोई छीन ही नहीं सकता, है ना? मैं लखनऊ से बीबीए किया हूँ, कंप्लीट कर चुका हूँ। नहीं वो बहुत अच्छी बात है, क्वालिफिकेशन है, प्लस है। नहीं कोई समझे नहीं, एक अंदर की आवाज आती था कि आपको ये बहुत अच्छा लगता है। हाँ और ईश्वर ने दिया भी है, नहीं बहुत अच्छा है। दिया है। हमारा जो चैनलिंग वीडियो बनाता हूँ, चैनल का नाम हुनर का जुनून है। हुनर का जुनून है ना, तो उसको लाइक थैंक यू सो मच।